أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى درود بھیجئے محمد وعلى آله تقلید کے سلسلے میں جو اعتراضات عام طور پر سوشل میڈیا پہ اور مختلف کتابوں میں اٹھائے جا رہے ہیں ان کے ایک ایک کر کے جوابات آپ کی خدمت میں آج بھی پیش کیے جائیں گے. ایک اعتراض یہ پیش کیا جاتا ہے کہ تقلید تو دیکھیے اندھی ہوتی ہے, تقلید تو اندھی ہوتی ہے اور ہم اندھی تقلید نہیں کرتے مجتہدین کی. یعنی تقلید کے معنی کہ ہر شخص کی یا مجتہد کی ہر تقلید کی جو تعریف ہے لغت کے اعتبار سے کہ قبول و قول بلا حجت یا قبول و قول غیر و بلا دلیل, غیر کی بات کو بغیر حیل و حجت کے قبول کر لینا, بغیر دلیل کے قبول کر لینا, یہ اندھی تقلید ہے اور ہم کسی کی اندھی تقلید نہیں کرتے. دیکھیں آپ کو اس سے پہلے بھی ہم نے پچھلی نشست میں آیا تھا کہ بہت سی چیزوں میں لوگ لغت کے اعتبار سے دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں, لغت کے اعتبار سے کہ دیکھیں لغت میں پہلے تھا کیا کہ تقلید قلادہ سے نکلا ہے, وہ ایک پٹا ہوتا ہے جانور کے گلے میں باندھا جاتا ہے تو مجتہد بھی آپ کے گلے میں پٹا باندھ کے اپنے پیچھے کھینچ رہا ہے. اور اس میں بھی ہے کہ تقلید کے معنی غیر کی بات کو بغیر دلیل کے قبول کر لینا, تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہی تو اندھی تقلید ہے کہ کوئی اس کی دلیل پوچھے بغیر اس کی بات کو ہم قبول کر رہے ہیں. دیکھیں تقلید کا جو انسٹیٹیوشن ہے نا, تقلید مکمل شعور اور آگہی کے ساتھ ہوتی ہے, اندھی نہیں ہوتی. اس میں اتنی شرطوں کا خیال کرنا پڑتا ہے, اتنی شرطوں کا خیال کرنا پڑتا ہے کہ توضیح المسائل کا جو سب سے پہلا صفحہ تقلید والا ہے اس میں جس مجتہد کی آپ تقلید کریں اس کے اندر کتنی ساری شرطوں کا تذکرہ ہوا ہے. کیا یہ اندھی تقلید کی نشانی ہے یا اتنی ساری شرائط تو آج تک کسی بھی مسئلے کے اندر آپ کو ماننے کے لیے عام طور پر پیش نہیں آتی ہیں؟ ابھی آگے چل کے میں اس کی مثالیں دوں گا. یعنی اس کے اندر تمام شرطوں کا, ابھی میں سب شرطوں کا تذکرہ نہیں کر رہا, خاص طور پر دو شرطوں کا تذکرہ ابھی ہوگا. اس میں سے ایک یہ ہے کہ شعور اور آگہی کے ساتھ عالمیت کی تحقیق کی جاتی ہے, عالمیت کی. یعنی ہم جس مجتہد کی بھی تقلید میں ہوں, ہم جس مجتہد کی بھی تقلید میں ہوں اس میں وہ عالم ہونا چاہیے, عالم. اچھا یعنی علم میں اس کا علم دنیا میں سب سے زیادہ ہو, اس کا علم دنیا میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے. اچھا اگر ہم اس لحاظ سے دیکھیں, اس کی آواز کو صحیح کریں بھائی, تو مکمل شعور اور آگہی کے ساتھ جو ہے اس کی تقلید کی جاتی ہے, اس کا علم سب سے زیادہ ہونا چاہیے. اچھا کیا محلے میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے؟ کیا شہر میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے؟ کہیے کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے. اچھا ملک کے اندر بھی کیا اسلامی ممالک میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے؟ نہیں, پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہونا چاہیے. اچھا کون لوگ بتائیں گے کہ سب سے زیادہ اس کا علم ہے؟ عام لوگ بتائیں گے, محلے کے یا مساجد کے پیش امام بتائیں گے یا عام علماء بتائیں گے؟ تو یہ کہا جاتا ہے کہ جناب اہل خبرہ بتائیں گے. تو اہل خبرہ بتائیں گے. اچھا اہل خبرہ کون ہوتے ہیں؟ جن کے پاس اجتہاد کی سب سے زیادہ صلاحیت ہوتی, سب سے زیادہ صلاحیت ہوتی ہے ان کے پاس, کسی بھی شخص کی عالمیت کو پہچاننے کی, کسی بھی شخص کے اجتہاد کو پہچاننے کی. اچھا جب
ये लोग पहचान लेते हैं, फिर उसके बाद इसका ऐलान करते हैं। अच्छा, किसी भी दुनिया के चीज के लिए आपको इतनी ज्यादा तगोदौ नहीं करनी पड़ती, इतना तहकीकी निजाम नहीं। मसलन हो सकता है कि बाज़ औक़ात अगर ये हो कि ये अहले खिबरा जो हैं, ये जो आपके मुज्तहिद के सामने बैठे हुए होते हैं और ये इसको उसमें पहचानने की सलाहियत रखते हैं, ये दुनिया में कहीं पे भी हो सकते हैं। जरूरी नहीं कि सिर्फ ईरान में हो, जरूरी नहीं है कि सिर्फ इराक के अंदर हो, जरूरी नहीं है कि ये किसी खास इलाके से ताल्लुक रखते हों, और किसी खास इलाके या जगह की कोई कौंसल टाइप की भी नहीं होती, जिस तरीके से आमतौर पर पोप हजरात के होते हैं। पोप का जब इंतखाब होता है ना, तो कार्डिनल्स होते हैं, पूरी दुनिया से जमा होते हैं, फिर वोटिंग करते हैं, वोटिंग जिसकी ज्यादा होती है उसको पोप बना दिया जाता है। ऐसा कोई सिस्टम नहीं, और ये इतना बेहतरीन निजाम है कि इनमें तो ये हो सकता है कि ये कार्डिनल्स हैं, ये अपॉइंटेड लोग हैं, इनको अगर कोई इन्फ्लुएंस कर ले और किसी भी तरीके से अपनी अप्रोच इन तक ले जाए, तो वो ज्यादा अक्सरियत लेकर हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह करके वो अपने आप को पोप बनवा सकता है। जबकि हमारे यहां बिल्कुल शफाफ निजाम है, हर शख्स को उसकी उसके ऊपर छोड़ा गया है, आप खुद जाएं अहले खिबरा से तहकीक करें। यानी इतनी शऊर और आगही के साथ आलमियत की तहकीक होती। तो अच्छा, इसी तरीके से मुकम्मल शऊर और आगही के साथ अदालत की भी तहकीक होती, मुकम्मल शऊर और आगही के साथ, कि कोई गुनाह ये शख्स अंजाम नहीं देता है। खुद मराजे हमारे इतने ज्यादा मोहतात होते हैं, बल्कि मराजे तो छोड़िए, आम पेश इमाम या आम उलमा हमारे इतने मोहतात होते हैं। जैसे मैं एक मिसाल दूं, मसलन हमारे सरपरस्ते आला मौलाना गुलाम अली वजीरी साहब क़िबला काफी अरसे पहले तक मसलन सिगरेट नोशी करते रहे थे, लेकिन दिल में कुछ थोड़ी बहुत तकलीफ हुई, डॉक्टर के पास गए, उसने कहा कि सिगरेट पीना तो आपके लिए नुकसानदेह है। मौलाना उस जमाने में मस्जिद खैरुल अमल में नमाज भी पढ़ाते थे। अब बजाय इसके कि आमतौर पर जैसे कि होता है कि टेपर ऑफ करते हुए आहिस्ता आहिस्ता करके छोड़ी जाए, नहीं, इन्होंने कहा कि अगर जिस्म के लिए नुकसानदेह है और मुझे कोई खतरा मौजूद है, जैसे कि डॉक्टर कह रहा है, तो मेरे लिए सिगरेट का पीना ही हराम है। यकदम सालों से जो शख्स सिगरेट पीता हो, एकदम से बस छोड़ दी उसको। तो इसके वो कहते थे कि अगर मैं एक हराम काम का इस लिहाज से इर्तकाब करूंगा तो मेरी अदालत मुतासिर हो जाएगी, लोगों का मेरे पीछे नमाज पढ़ना जो है मुश्किल हो जाएगा। कितने हमारे मोहतात उलमा ऐसे हैं कि जो आमतौर पर तलाकें नहीं पढ़ते हैं, बहुत से कहते हैं कि नापसंदीदा शुमार किया गया है, तो अगरचे ये भी बहुत सी दफ़ों में बहुत ज़रूरी हो जाता है और बाज़ उलमा पढ़ते भी हैं, लेकिन कुछ मोहतात हैं। तो इस लिहाज से अगर आप देखें तो हमारे आम उलमा तक के अंदर ये बात होती है कि उनके अंदर सिफत अदालत का हुसूल, और चे जाएगा कि जो पुरानो हदीस के अंदर गोताजनी करके वो इतना आगे तक जो है वो पहुंच चुका हो कि मर्जे आलम हो गया, उसकी अदालत का क्या मियार हो जाएगा। जैसे कि हमारे मराजे तकलीद हैं, पूरी जिंदगी के अंदर कि मकरू तो छोड़िए, मशकूक तो छोड़िए, मुबा भी उनकी जिंदगी में नहीं निकाल सकती, और उसके बाद एक और भी चीज आती है, मुनाफी मुरव्वत कामों से भी परहेज करते हैं। ये मुनाफी मुरव्वत कहते हैं वो वाले काम के जो आमतौर पर माशरा के अंदर उनकी शान के मुताबिक ना हो, यानी ये भी नहीं कि वो मकरू हैं, मकरू भी नहीं है, वो मुबा हैं, बल्कि मुनाफी मुरव्वत काम है। मसलन उनकी शान के मुताबिक नहीं है कि मसलन कोई आम मोमिन है वो जाकर किसी भी ठेले वाले से किसी दुकान में बैठ के छोले वगैरह खा सकता है। इनके लोग ये अगर कर आम आलिम भी करेगा तो लोग कहेंगे आपकी शान के मुताबिक नहीं कि आप इस तरह से काम करें। तो महाराजे की जिंदगी में नहीं, इतना आला मियार अदालत का उनके पास मौजूद होता है जिसकी तहकीक हम करते हैं, बल्कि उनकी इसकी ज्यादा तहकीक की यूं जरूरत नहीं पेश आती कि ये सब के सब पहले से उस मराते के ऊपर इतने फायज हो चुके होते हैं और उलमा इनकी जिंदगियों को देखते आ रहे होते हैं। तो इस एतबार से ये मुकम्मल शऊर और आगही के साथ तकलीद हो रही, आलमियत की तहकीक हो रही है बहुत आला पैमाने की, कि इनका इल्म सबसे ज्यादा है, कि अहले खिबरा यानी आम अफराद नहीं, अहले खिबरा कह रहे हैं जो कि खुद 30-30, 40-40, 50-50 साल से मराजे के दर्स के अंदर बैठ रहे होते हैं और उनके दरूस को सुन रहे होते हैं, उनके अंदर सलाहियत इज्तिहाद को पहचान रहे होते हैं।
वरना तो हो सकता है ना कि आम आउटलुक के एतबार से किसी की शक्ल बड़ी नूरानी है, सफेद दाढ़ी है, बहुत बड़ी दाढ़ी है, हो सकता है आम लोग मुतासिर हो जाएं, आम आलिम मुतासिर हो जाए, लेकिन वो जो कि 50 साल से बैठ के दर्स सुन रहे हैं, खुद करीबुल इश्तेहाद हैं या खुद मुज्तहिदीन हैं, वो गवाही देते हैं कि इसका इल्म सबसे ज्यादा है। इसी तरीके से उनकी अदालत की भी गवाहियां उस लिहाज से मौजूद होती हैं कि एक गुनाह भी अगर वो करता नजर आए तो ये सारे जो उसके सामने बैठे हुए हैं इतनी बड़ी तादाद के अंदर इसका दर्स सुनते हैं, उनमें से एक आदमी भी इसके दर्स में अगली बार नहीं आएगा। तो ये है इनका। तो अगर अच्छा, ये तो ये इसका मतलब क्या हुआ कि हम अंधी तकलीद नहीं कर रहे हैं, मुकम्मल शऊर और आगही के साथ तकलीद कर रहे हैं। अंधी तकलीद तो वो हो रही होती ना कि हर कसो नाकस, किसके पास इल्म है नहीं है, अदालत है नहीं है, जो वो बात कह रहे हैं बस उसको मानते चले जा रहे हैं। जबकि जो तकलीद का इनकारी शख्स है, जो कह रहे हैं कि मैं अंधी तकलीद नहीं करता, उसकी पूरी जिंदगी अंधी तकलीद से इबारत होती। मसलन अगर उससे कहें कि भाई तकलीद तो हर, सिर्फ यही तो नहीं ना कि सिर्फ फिकी मसाइल के अंदर तकलीद नहीं, तकलीद तो हर चीज में हराम होनी चाहिए, तो फिर आपको अंधी तकलीद किसी सर्जन या डॉक्टर से भी उसकी भी नहीं करनी चाहिए। उसने कहा है कि ऑपरेशन करूंगा आपका दिमाग को खोलूंगा, तो आप ना फौरन ना उससे कोई दलील पूछते हैं और अंधी तकलीद बस आपने थोड़ी सी इसकी दो चार लोगों से उसकी शोहरत सुनी हुई होती है, दो चार आम अफराद से हमने कराया था ऑपरेशन, ना बड़ा अच्छा रहा था, वो डॉक्टर साहब बड़े अच्छे हैं, पूरी दुनिया के भी लोगों से नहीं पूछा, पूरे शहर के लोगों से भी आपने नहीं पूछा, दो चार आम मरीजों से पूछ के आप ऑपरेशन कराने पहुंच जाते हैं अंधी तकलीद करते हुए। तो सर्जन के एतबार से, डॉक्टर के एतबार से आपकी पूरी जिंदगी जो है तकलीद करते हुए गुजर रही होती। आप कभी नहीं पूछते कि जनाब ये जो है पायलट साहब में जो अपनी पूरी जिंदगी को दांव पे लगा के इनके साथ जहाज में बैठ के जा रहा हूं, ये जो है ये इनसे कभी नहीं पूछते ये इतने सारे डायल और ये स्विच लगे हुए हैं, कौन सा दबाने से क्या होगा, इसकी क्या दलील है, फला चीज क्या है, ये यूं क्यों कर रहे हैं, ये स्टेयरिंग इस तरह का क्यों है, इसमें ब्रेक किधर है, जहाज के नीचे तलाश कर रहे हैं, गियर किधर है, उल्टी सीधी बातें। तो ये हम अपनी पूरी जिंदगी, ये तमाम अफराद अपनी जिंदगी को दांव पे लगाते थे, जान को खतरे में डाल देते हैं, और उसके बाद जो है ये अफराद आराम से इन लोगों के साथ सफर करते हैं जिंदगी के हर काम में। देखिए जो भी माहिर फन आदमी होगा ना, उससे कोई दलील भी नहीं पूछेगा, बस उसकी बात पे अमल किया जाएगा। बहुत बड़ा साइंटिस्ट हो, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान भी हो, घर में उनका कोई फ्यूज उड़ जाएगा तो इलेक्ट्रिशियन को उनको बुलाना पड़ेगा, बाथरूम लीकेज हो जाएगी कोई तो प्लम्बर को बुलाना पड़ेगा, जो वो कहेगा उससे आप करवाते हैं। अंधी तकलीद आप अपनी लाखों की गाड़ी मैकेनिक के जो वो छोटे टाइप के बच्चे वगैरह होते हैं उनके हवाले आप कर देते हैं, ये अंधी तकलीदी तो होती है और फिर क्या। तो देखिए ये हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा एक अलमिया इस लिहाज से हो गया है कि अंधी तकलीद का एक चीज रटली है, जबकि मुकम्मल शऊर और आगही के साथ हमारे यहाँ तकलीद होती है, उसकी आलमियत की पूरी जांच होती है, अहले खिबरा से तहकीक होती है, अहले खिबरा की जो तहकीक है वो मुकामी उलमा आपको बताते हैं जिनके अहले खिबरा से राबते होते हैं या अहले खुबरा से, अहले खुबरा इतनी सलाहियत रखते हैं, उन्हीं से अदालत की भी पहचान जो है होती है। फिर उसके बाद जब आप तहकीक कर लेते हैं कि आदमी ये शख्स जो है इल्मे दीन के अंदर इसकी सलाहियत इस्तेमबात कुरान और हदीस से अखज करने की सलाहियत पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ये नंबर वन है, ये आलम है, फिर आप उसकी बात को मानते हैं। ये तो दुनिया के किसी चीज में नहीं होता, ये तो आप जिंदगी का एक एक कदम उठा के देख लें, जो पूरी जिंदगी तकलीद के अंदर गुजारते हैं वो किसी, इतनी जबरदस्त तहकीक किसी चीज के लिए नहीं होती जितनी हमारे मसले तकलीद के सिलसिले में। फिर वो कहते हैं जनाब अंधी तकलीद का तो देखिए कुरान ने भी जो है उसको मना किया है, कुरान के अंदर है कि जनाब बल कालू इन्ना वजदना आबाना अला उम्मतिन व इन्ना अला आतारहिम मुहतदून, ये कुरान ने इसको जो है वो मना किया है कि उनका कहना तो सिर्फ ये है कि हम अपने आबाओ अजदाद ही के तरीके पर हैं और हम उन्हीं के कदमों पर चलते हुए, नक्शे कदम पर चलते हुए हिदायत पाने वाले हैं। यानी कुफार का कौल कुरान के अंदर नकल किया है, जो जब उनके सामने हक बात पेश की जाती थी वो कहते थे हमारे आबाओ अजदाद भी उन्हीं बुतों की मसल परस्तिश करते आए तो हम भी उन्हीं के नक्शे कदम के ऊपर चलेंगे, तो उसको इसके ऊपर थोपा जाता है कि ये जो कुफार का कौल था वो जो हक बात को कबूल नहीं कर रहे थे, बुतों की परस्तिश कर रहे थे, अल्लाह से हटकर किसी और को अपना खुदा मान रहे थे, उनका कौल नकल किया जा रहा है यहां पर, जबकि बिल्कुल भी ऐसा नहीं। तो अब देखिए कि हमारे यहां सिर्फ ये नहीं होता कि किसी भी आलिम को, जो कि जब तक वो आलम ना हो,
کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو، مثلا شیخ عباس قمی صاحب مفاتیح الجنان، ان کی جو کتاب ہے مفاتیح الجنان، اس کے اندر کوئی فقہی مسئلہ بھی آپ کو لکھا ہوا نظر آ جائے، اس پہ بھی آپ دعائیں آپ پڑھ سکتی ہیں، اس کی علماء نے اجازت دی مجتہدین نے، لیکن اس میں مثلا لکھا ہوا جائے کہ یہ فلاں دن کا غسل جو ہے وہ کرنا مستحب ہے، تو آپ ان کی بات نہیں مانیں گی، آپ اپنے مرضی کا فتویٰ جا کر دیکھیں گی کہ مثلا فلاں دن جو کا جو غسل ہے، عید بعثت کا غسل، وہ مستحب ہے یا نہیں ہے، مثلا عید نوروز کا غسل مستحب ہے یا نہیں ہے، چاہے شیخ عباس قمی جیسا بڑا عالمی مور محدث کیوں نہ لکھے، لیکن تب بھی ان کی بات پر عمل نہیں کیا جائے گا جب تک کہ آپ کا مجتہد عالم اس کے متعلق نہ کہہ دے. مثلا وہ کہہ رہے ہیں کہ مستحب ہے، جبکہ مجتہد عالم کہہ رہا ہے رجائے مطلوبیت کی نیت سے غسل کیا جائے گا، تو انہی کی بات کو مانا جائے گا. تو مفاتیح الجنان کے اندر بھی ہے، بلکہ علماء نے یہاں تک کہا ہے کہ مفاتیح الجنان کے اندر جتنی بھی دعائیں ہیں اور جتنے بھی اعمال ہیں، ان میں زیادہ بہتر نیت یہ ہے کہ سب کی سب دعائیں اور اعمال کو رجائے مطلوبیت کی نیت سے آپ عمل کریں، یعنی امید ثواب میں مستحب کے لحاظ سے عمل نہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے مجتہد کا فتویٰ وہ نہ ہو جو کہ مفاتیح الجنان کے اندر لکھا ہوا ہے. یہی والا مسئلہ بہت زیادہ پیش آتا ہے تحفۃ العوام میں. دیکھیں ہم کیا بات بیان کر رہے ہیں کہ اندھی تقلید نہیں کر رہے ہیں کہ بس ان کا نظر آیا ان کی بات مان لی، تحفۃ العوام میں نظر آیا ان کی بات مان لی. عمل کے اعتبار سے اگرچہ تحفۃ العوام ایک زمانے میں اس کی افادیت بھی تھی، لیکن علماء نے مسائل فقہ کے اعتبار سے اس بات کو پسند نہیں کیا کہ آپ مجتہد کے رسالہ عملیہ کے علاوہ کسی اور شخص کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھیں. تحفۃ العوام یہ جیسے ٹھیک ہے، اس میں بعض اوقات لکھا ہوتا ہے کہ مطابق فتویٰ ہے یہ، لیکن اس میں ہونے کے باوجود بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے اندر باریک بینی کے ساتھ مجتہدین کا فتووں کے اندر اختلاف ہے جس کو نقل نہیں کیا گیا. تو تحفۃ العوام ایک زمانے میں کبھی جب تک لوگوں کی توزیع المسائل وغیرہ تک رسائی نہیں تھی تب تک ایک اچھی کتاب کے طور پر تھی، اور اب بھی گاہے بگاہے اگر کوئی شخص پڑھنا چاہے ویسی معلومات کے لیے تو اسے پڑھ سکتا ہے، لیکن عمل کرے گا ہمیشہ اپنے رسالے عملیہ جو مجتہد کا ہے، مجتہد عالم، چاہے وہ میں نے کہا نا مفاتیح الجنان جیسی کتاب ہو، چاہے کتنی شہرت رکھتی ہے تحفۃ العوام، لیکن اس کے باوجود بھی مرجع عالم کے فتوے کے اوپر عمل کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ اندھی تقلید اس لحاظ سے نہیں کر رہے ہیں بلکہ آپ شعور اور آگہی کے ساتھ جو ہے وہ تقلید کر رہے ہیں. اچھا کسی بھی لوکل عالم کی، چاہے وہ مسائل فقہ میں کتنا ہی ماہر کیوں نہ ہو، وہ اپنی اگر رائے بھی دے دے تب بھی اس کی رائے کے اوپر عمل نہیں ہو سکتا. دیکھیے بہت سا ایسا ہوتا ہے کہ جناب لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیے شہید مطہری نے مثلا یہ فرمایا، شہید مطہری بہترین عالم، بہت بڑے عالم، امام خمینی نے ان کی کتنی تعریفیں کی ہیں، ان کی ایک سے ایک بہترین موضوعات کے اوپر کتابیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی شہید مطہری اگر کسی جگہ رسالہ یعنی کوئی فقہی مسئلہ بیان کریں آپ ان کے مسئلے کے اوپر عمل نہیں کر سکتے. بہت سی کتابوں کے اندر انہوں نے اپنے ایک طور پر کچھ بات بیان کی ہے، کوئی چیز ثابت کر رہے ہیں، مثلا عورت پردے کی آغوش میں جو ان کی کتاب ہے، ہو سکتا ہے اس کے اندر وہ چہرہ کھولنے کا مسئلہ جو ہے وہ کہیں کہ رجحان ان کا اس کی طرف آپ کو نظر آئے، آپ کسی ایسے مرضی کی تقلید میں چہرہ چھپانے کو مثلا واجب کہتا ہے، جیسے کہ آیت اللہ حافظ بشیر نجفی ہیں، یا مثلا آیت اللہ خوئی احتیاط واجب کے طور پر چہرہ اور ہاتھ چھپانے کو بھی کہتے تھے. تو آپ کو اپنے ہی مرضی کی بات کے اوپر عمل کرنا ہے. کوئی بہت بڑا عقائد کا عالم دین ہو، کوئی بہت بڑا مفسر قرآن ہو، آپ اس کی بات بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ فقہ کے اندر عالم مجتہد کو دیکھا جاتا ہے. اتنی شعور اور آگاہی ہے، ہرگز بھی اندھی تقلید نہیں. اندھی تقلید ہوتی تو آپ شہید مطہری کی بھی ہر بات مان لیتے فقہی مسائل کے اندر، آپ بہت بڑے بڑے مفسر قرآن جو ہے ان کی بات مان لیتے، لیکن نہیں، آپ کو مرجع عالم کی بات ماننا ہوتی. کتنے ہمارے علماء ایسے ہیں، مقامی طور پر بھی ہمارے قبلہ مولانا صادق حسن صاحب، کتنی زیادہ مسائل فقہ کے اندر واقعتاً مہارت ہے، کتنے ماہر ہمارے کراچی کے خاص طور پر کچھ علماء جو ہیں ایسے ہیں، خود مولانا محترم ہی کے شاگردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یعنی وہ خود بھی اکثر مثال دیتے ہیں کہ میں بھی اگر کوئی اس طرح کی بات کہوں، یعنی یہ صرف افراد مجتہد کا فتویٰ نقل کر سکتے ہیں، خود سے کوئی فتویٰ اگر کہ ہمیں مسئلہ جو ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، جیسے کہ آج کل فیس بک پہ بہت سارے دانشوروں کے ساتھ یہ ہو گیا ہے کہ فلاں مرضی کا مسئلہ جو ہے وہ غلط ہے اور یہ تحقیق کے اعتبار سے ان کا فتویٰ صحیح نہیں ہے، یعنی عام جو مقلد ٹائپ کے افراد ہیں وہ بھی مراجع کے فتووں کو غلط ثابت کرنے لگے. کسی کوئی حق ہی نہیں، ایک مجتہد کے پاس صرف یہ اس بات کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنی رائے کو بیان کر سکتا ہے، کہ غیر مجتہد شخص اس کی رائے کی کوئی اہمیت نہیں.
तो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, तो खुद मौलाना मोहतरम अक्सर इस तरह की जो है वो मिसालें देते हैं। तो बहरहाल मुज्तहिद आलम ही की बात मानी जाएगी। अच्छा, अब वो लोग ये कहते हैं कि भाई आम शख्स जो है ना, ये खुद चेक करे कौन से मुज्तहिद का फतवा कुरान और सुन्नत के खिलाफ है और कौन से मुज्तहिद का सही है। यानी मुकल्लिद जो है अंधी तकलीद से इस तरह से अपने आप को बचा सकता है कि खुद चेक करे कि कौन सा मुज्तहिद सही फतवा दे रहा है और कौन सा मुज्तहिद गलत फतवा दे रहा है। इससे ज्यादा तो मजाका खेज बात मैंने आज तक कभी सुनी नहीं। ओ भाई, ये मुकल्लिद है या ये उस्तादुल फुकहा वल मुज्तहिदीन है? यानी ये उनके फतवे की गलती निकालेगा, तमाम मुज्तहिदीन के फतवे निकालेगा, फिर तमाम मुज्तहिदीन के फतवों के दलाइल को चेक करेगा, फिर उनमें ये देखेगा कि इस मुज्तहिद का फतवा सही है और इस मुज्तहिद का फतवा गलत है। तो ये तो फिर खुद ही इतना बड़ा मुज्तहिद हो गया, बल्कि इन तमाम मुज्तहिदीन से बड़ा मुज्तहिद है, तो फिर इसको तकलीद करने की क्या जरूरत है? ये तो खुद ही इतना बड़ा फकीह है। और ये इस तरह का है, ये जो जिस मुकल्लिद के लिए कह रहे हैं कि इससे अगर पूछा जाए कि जरा अरबी में 1 से 10 तक गिनती सुनाओ, तो वो भी नहीं आती इसको। ये सारे मुज्तहिदीन के फतवे चेक करेगा और फिर देख के बताएगा अंधी तकलीद से बचने के लिए कि इनमें किसका फतवा सही है और किसका गलत है, फिर जिसका सही होगा उसकी बात वो लेगा। तो कितनी बड़ी गलती है, कितनी बड़ा एक इबहाम और एक मजाक खेज बात है। तो अच्छा, आप देखिए, मुज्तहिद जो है वो क्या अपने फतवे के दलाइल नहीं देता है? मुज्तहिद अपने फतवे के दलाइल देता है। अच्छा, आम तौर पर देखिए, आपके सामने जो किताब आती है ना, उसमें दलाइल नहीं होते। जैसे तौजुल मसाइल, बस फकी मसला लिखा हुआ है, कोई दलील नहीं लिखी होती कि मुज्तहिद ने ये वाला मसला कौन सी हदीस से निकाला है, कौन सी कुरानी आयत से निकाला है। तो लेकिन इसके ये मायने नहीं है कि मुज्तहिद के पास इसके दलाइल नहीं है। ये लोग ये धोखा देते हैं कि देखिए इसने कहां दलील लिखी है, यहां पर ये तो अपनी तरफ से चीजें लिख रहा है। ये बहुत बड़ा एक धोखा आम आवाम को दिया जाता है। अलबत्ता अगर आप देखें वाकईतन कि मुज्तहिद अपने तमाम मसाइल को किस तरह से साबित करता, हत्ता के देखिए पसंद आयतुल्ला खोई ने यानी वाकईतन आयतुल्ला खोई इज्तिहाद के अंदर के आयतुल्ला सादिक रूहानी फरमाते हैं, बाकायदा उनके दस्तखत और मोहर के साथ एक फतवा है कि इतना बड़ा इल्मी मुकाम है आयतुल्ला खोई का, अब तक देखिए कितना अरसा आका खोई की तकलीद यानी इंतकाल हुए गुजर चुका है, लेकिन अब तक इनकी तकलीद चली आ रही, अब तक लोग इनकी तकलीद में बाकी। वो फरमाते हैं गैबत कुबरा से लेकर, आयतुल्ला सादिक रूहानी फरमाते हैं गैबत कुबरा से लेकर आज तक आयतुल्ला खोई से बड़ा कोई फकीर जो है वो नहीं गुजरा है। अच्छा, एक ही मसले के अंदर, अच्छा आयतुल जैसे आप रोयते हिलाल चांद वगैरह के जो मसले पेश आते हैं, आपने देखा होगा तौजील मसाइल के अंदर मुश्किल से एक सफा भी नहीं है उसका। तो आयतुल्ला खोई ने सिर्फ अपने एक मसले के लिए कि आयतुल्ला खोई चांद के मसले में पूरी दुनिया की यकसानियत के कायल थे, बस रात मुश्तरक होनी चाहिए। वो कहते थे एक जगह भी नजर आ गया तो दूसरी जगह के लिए खुद बहुत साबित हो जाएगा, बस एक उन ममालिक की रात मुश्तरक होनी चाहिए। और आयतुल्ला सिस्तानी जो उफक के कायल हैं, उफक के एतबार से उनके दोनों के चांद के मसलों में इख्तलाफ। अच्छा, इतफाक ऐसा है कि दोनों मराजे के जो दरसे खारिज हैं, एक आगा सिस्तानी के तो सवाल जवाब की सूरत में है, आगा कोई ने एक दरसे खारिज रोयत हिलाल पर दिया था और उसमें अपने इस फतवों को साबित किया है दलाइल के साथ वाकईतन। अच्छा, वो उर्दू तर्जुमा, दोनों के उर्दू तर्जुमे हुए हुए, अगर आप दोनों ये पहले आका खोई के सारे दलाइल पढ़े, आप 100% कायल हो जाएंगे कि वाकईतन इतने अकली साइंसी दलाइल हैं और कुरान और हदीस वाले दलाइल भी हैं कि आप फौरन कायल हो जाएंगे आका खोई का मसला बिल्कुल सही। और उसके बाद आयतुल्ला सिस्तानी का अगर आप पढ़े, जो जिनका नजरिया उनसे अलग है, जब उनके दर से खारिज पड़ेंगी तो आप कहेंगे इनका इनके भी दलाइल बिल्कुल ठीक है। यानी हर शख्स के पास इतने मोहकम और कवी दलाइल होते हैं, जब यह है कि आप मर्ज आलम की तहकीक खुद से करते हैं और उनकी बात को मानते हैं, तो सिर्फ एक मसले के लिए मुज्तहिदीन के दर से खारिज जो है वो मौजूद है। ऐसा नहीं कि उसके पास दलील नहीं होती, आपके पास तौजील मसाइल में नहीं लिख रहा है वो। यानी आप ऐसे ही है जैसे दलाइल अगर वो दे भी देना, अगर मुज्तहिद दलाइल, तो आप में से किसी की समझ में नहीं आएंगे, इस वजह से वो आम लोगों के सामने दलाइल नहीं देता है मुज्तहिद। मसलन किसी डॉक्टर के पास ही अगर मरीज जाए, डॉक्टर साहब मुझे मेरी बीमारी तो बता दे क्या है। अच्छा, आप डॉक्टर बता दे मसलन जनाब आपको सब एक्यूट बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस है मसलन, अब मरीज परेशान हो जाएगा कि भाई ये क्या है,
वो कहेगा डॉक्टर साहब ये क्या होती, फिर डॉक्टर जब उसकी तारीफ बताएगा उसमें उसमें उसके पेशेंट के 10 सवालात और होंगे जो उसको समझ में नहीं आ रहे होंगे कि डॉक्टर साहब आपने फला चीज ऐसे कैसे कह दी, तो डॉक्टर कहेगा जनाब आपके जो है वो ESR इतना बड़ा हो। कहेगा डॉक्टर साहब ESR क्या होती, तो पता चला कि वो पूरा एक महीने तक डॉक्टर उसको यही बताता रहेगा और उसको तब भी समझ में नहीं आएगा कि मुझे बीमारी क्या है, इसका इलाज किस तरीके से हो रहा है। तो देखिए तकलीद इसी को कहते हैं कि जब आपने एतमाद कर लिया है डॉक्टर के ऊपर, बस वो जिस तरीके से कह रहा है अकल कहती है कि उसकी बात मानो, उससे इस तरह की दलाइल मत पूछो। और ऐसा नहीं कि उसके पास दलाइल नहीं होते, जैसे मुज्तहिद के मुज्तहिद है उसके पास दलाइल नहीं है। मसलन अगर मुज्तहिद कह भी दे, मसलन आप उससे जाकर पूछें कि मैंने नमाज फजर के करीब जो है वजू किया था, अब जोर हो रही है, मुझे शक हो रहा है कि मेरा वजू टूटा या नहीं टूटा, मुज्तहिद कह गया वजू नहीं टूटा आपका, आप समझेंगे कि वजू अब भी बाकी। आप कहेंगे कि मुज्तहिद साहब जरा दलील बताइए, वो कहेगा दलील जो है कानून इस्तेसाब है। आप कहेंगे कानून इस्तेसाब क्या होता है, वो कहेगा कि मसलन ला तनकुसुल यकीन बिशक, यकीन का भी शक से नहीं टूटता, इमाम की मसलन एक हदीस मौजूद है। आप कहेंगे अच्छा फिर इसका मतलब इस असूल को हर जगह अप्लाई कर सकते हैं, वो कहेगा नहीं हर जगह अप्लाई नहीं कर सकते, उसके लिए अलग है, मसलन मा कबल की शरीयतों के अंदर जो है असूल नहीं चलता, मसलन हमें यकीन है कि हजरत मूसा की शरीयत के अंदर ये हुक्म था, अभी हमें शक हो रहा है कि ये हुक्म बाकी है नहीं, हजरत मूसा की शरीयत अभी अप्लाई नहीं कर सकते, वहां पे असूल नहीं चलेगा। वो कहेगा कि मसलन हयात मफकूदुल खबर में जो है ये कानून इस्तेसाब नहीं चलता। देखिए मैं आपको सारी इस कसम की पेश कर रहा हूं कि मसलन किसी औरत का शौहर अगर गायब हो जाए तो वो कहेगी यकीन कभी शक से नहीं टूटता, 30 साल से वो गायब है, वो कहेगी मुझे यकीन था कि वो जिंदा थे, तो 30 साल बाद 40 साल बाद अभी भी मैं यकीन, क्योंकि शक से नहीं टूटता, अभी मुझे शक है कि शायद इंतकाल कर गए हूं, तो 50 साल बाद भी ये शक बाकी रहेगा, तो सारी जिंदगी औरत मुअत्तल होकर बैठी रहेगी, कहीं दूसरी जगह शादी भी नहीं कर सकती। तो मुज्तहिद कहेगा कि नहीं यहां पर मफकूदुल खबर की हयात में ये वाला कानून नहीं चलता है। अब कितनी चीजें इसमें एक से एक बढ़कर जो है वो निकलती चली जाएंगी। एक आदमी अगर मुज्तहिद से कोई चीज की दलील पूछे भी तो उसकी पूरी जिंदगी गुजर जाएगी, चीजें उसके फिर भी लेकिन समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि उसमें सलाहियत नहीं है कि उसके दलाइल को समझ सके। तो अब देखिए कि कितने उलमा हैं, बाकायदा देखिए इस्तेसाब के ऊपर खुद आगा सिस्तानी का भी पूरा एक रिसाला मौजूद है, इमाम खुमैनी का एक पूरा रिसाला, सिर्फ एक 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 मसले के लिए पूरी पूरी किताबें मौजूद हैं। यानी ये नहीं कि उसके पास दलाइल नहीं होते, उसके पास दलाइल होते हैं, पूरी इतने तफसीली दलाइल होते हैं कि आपकी पूरी जिंदगी गुजर जाएंगी तो उसको पढ़ भी नहीं सकते उन दलाइल को मसलन, और वो आम अफराद के सामने नहीं साबित कर रहा होता। मसलन आयतुल्ला वहीद खुरासानी, इनके जो शागिर्द बैठे हुए हैं दरस खारिज लेवल के हैं, इसके अंदर कुछ अब शागिर्द ऐसे हैं जो 50-50 साल से इनके दरस के अंदर बैठ रहे हैं, जो खुद मुज्तहिद हैं, उनके सामने वो उन दलाइल को पेश कर रहा होता, ये अंधी तकलीद नहीं है, वो उनके अहल अफराद जो होते हैं उनके सामने उन दलाइल को पेश कर रहा होता। हर मसलन आम आवाम के सामने पेश करेगी तो हर लाइन के अंदर उनको समझ में नहीं आएगा कि इसने क्या कहा, लेकिन वो जो अफराद सामने बैठे हुए हैं, बाज़ औक़ात ये भी होता था कि मसलन आयतुल्ला शेख जवाद तबरेजी दरसे खारिज ले रहे होते थे, और बाज़ औक़ात ये होता है ना कि बहुत से अभी दरसे खारिज में तो जाहिर है जो अभी जिसको 2-4 साल हुए वो भी बैठा हुआ है, जो 50 साल वाला है दरसे अटेंड कर रहा है वो भी बैठा हुआ है इसके अंदर, तो बाज़ औक़ात नए आने वाले कुछ एतराजात कर देते हैं कि आपने ये कैसे कहा, वैसे ऐसे कैसे कहा, तो मुस्कुरा कर किसी भी सीनियर की तरफ इशारा कर देते थे कि ये यानी ये इनसे पूछ लेना मेरी तकरीर के बाद इसके मौजू के बारे, यानी बाज़ औक़ात मुज्तहिद सिर्फ एक एक लाइन जो बोल रहा होता है उसके पीछे 8-8, 10-10 दर्स मौजूद होते हैं, जो खुलासा एक लाइन के अंदर वो अदा कर रहा होता है। तो लोगों ने पता नहीं ना जाने इसको अंधी तकलीद का जो एक रट लिया है, तो इसके देखिए माहिरीन फन से आप कभी खुद भी दलील तलब नहीं करते, मसलन डॉक्टर से कभी आप इलाज के लिए दलील तलब नहीं करते, सर्जन से आप कभी भी नहीं पूछते कि आप कैसे मुझे कट करेंगे और किस जगह होगा और कैसे जो है ऑपरेशन किया जाएगा और उसके दलाइल क्या हैं आपके पास, कभी भी अगर पूछने भी बैठेंगे तो आपको भगा दिया जाएगा वहां से। पायलट से कभी भी आप दलील तलब नहीं करेंगे। तो हर इल्म और फन का जो माहिर होता है उस पर मुकम्मल तौर पर एतमाद करते हुए, चाहे वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, पायलट हो, आर्किटेक्ट हो, मकान बनाने वाला हो, मजदूर तक से बाज़ औक़ात आप बस कहते हैं कि ये वाला काम कर दो, प्लम्बर से कहते हैं काम कर दो, कभी दलाइल उससे तलब नहीं करते कि तुम ये ऐसे कैसे कह रहे हो, इसमें इतना फलना का जो है वो नट लगेगा या इतनी गेज की कोई चीज लगेगी। तो फिर मुज्तहिदी के सिलसिले में क्यों है कि आप हमें उसके जो है दलाइल का इल्म होना चाहिए।
अच्छा देखिए, अभी जैसे कहा कि अगर वो दलील बता भी दे तो भी एक जाहिल शख्स कभी नहीं समझ सकता उसके जो दलाइल है, कभी नहीं समझ सकता। मसलन सिस्तानी के, यानी अगर आप उनकी तालीफात, बहुत सी तो गैर मदबूआ भी हैं, पूरे पूरे रिसाले ऐसे हैं कि आपने कभी उन चीजों का नाम भी नहीं सुने होंगे। मसलन खबर वाहिद की हुज्जियत, पूरे पूरे किताबें इसके ऊपर जो है मौजूद हैं, पूरे पूरे मबाहिस मौजूद हैं कि बाज़ औक़ात इंसान हैरान रह जाता है कि मुज्तहिद कितनी ज्यादा मेहनत करता है, उसका सारी जिंदगी जो काम ही वो सिर्फ दलाइल देना ही, अंधी तकलीद करवाना नहीं। वो दरसे खारिज में दलाइल देगा और आम अफराद के सामने नहीं, पूरी जिंदगी जिन्होंने गुजारी है। अब हमारे जो बहुत सारे अखबारी मिजाज के जो बहुत सारे अफराद हैं वो फेसबुक पर कट पीस टाइप की चीजें लगा रहे होते हैं कि देखिए ये लोग जो है ना अंधी तकलीद करवाते हैं, और ये तो मुज्तहिद को दलाइल को उनके उनके समझने वालों के सामने बयान करते हैं, उनके समझने वाले। अब देखें आयतुल्ला वहीदो खुरासानी, ये इनका दरसे खारिज कौम के अंदर अगर आप जाएं तो आप देखेंगे कितनी बड़ी तादाद के अंदर एक से एक काबिल पढ़ा लिखा तरीन आदमी जो है वो उनके उसके अंदर बैठा हुआ है, और उनके सामने दलाइल के साथ जो है अपने मसाइल को बयान करना होता है। बाज़ औक़ात मुज्तहिद को एक एक दौरा, यानी समझे तकलीद से लेकर दियात तक के जितने फिकही मसले हैं उनको कवर करने में 20 साल 25 साल 30 30 साल भी लग जाते हैं। अक्सर मुज्तहिदीन तो किताब हज पहुंचने से पहले ही अपने दलाइल को, यानी उन्होंने तकलीद से लेकर साबित करते करते हज के तक जब पहुंचते हैं तब तक इंतकाल हो जाता है उनका। लेकिन बहरहाल कुछ जो है तो इतने माहिरीन के सामने ये आयतुल्ला नासिर मकारिम शिराजी का दरसे खारिज हो रहा है, तो इसमें अलग अलग इनके तालिब इल्म होते हैं, इसके अंदर बैठने वाले अफराद उनके सामने दलाइल के साथ ये लोग चीजें बयान करते हैं। आखुंदे खुरासानी, यानी आज का सिलसिला नहीं बल्कि शुरू से हमारे एक सिलसिला चला आ रहा है। ऐसा नहीं होता मुज्तहिद बस घर में बैठे हुए हुक्का गुड़गुड़ाते हुए जो फतवा जारी कर रहा है मसलन, तो ऐसा नहीं होता। वो यानी खुद मुज्तहिदीन के सामने, करीबुल इज्तिहाद अफराद के सामने दलाइल के साथ साबित कर रहा होता है। इसी तरीके से मसलन आयतुल्ला हुसैन बुरुजर्दी मासूम कौम के सहन में, अल्लाहु सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, दर्स दिया करते थे। तो बाज़ औक़ात सिर्फ एक एक दौरे में 20-20 25-25 साल बाज़ औक़ात लग जाते हैं। बल्कि आगा सिस्तानी को तो एक इफ्तिखार इस लिहाज से हासिल है कि इन्होंने तकलीद से लेकर दियात तक के तीन दफा तीन दौरे मुकम्मल किए। अच्छा, मुज्तहिद खाली तकरीर के हद तक नहीं होता बल्कि वो कुतुब इस्तदलालिय फिका भी लिखता है, अपने मसाइल जो वो बयान कर रहा है उसके दलाइल लिखता है बाकायदा। उसकी मेरे पास आज इतना वक्त नहीं है, अब इससे अंदाजा लगा लें कि आयतुल्ला खोई ने जाहिर हर जो हदीस होगी उसके रावी भी होंगे, तो रावियों की तहकीक पे ही मौजम और रिजालुल हदीस के नाम से आगा खोई ने 24 वॉल्यूम के अंदर एक किताब लिखी, जिसमें हर किताब में 1000 सफात है, यानी 24000 सफात। दुरूद भेजे मोहम्मद, चौबीस हजार सफात पे मुश्तमिल तो फकत रावियों की तहकीक है, यानी 1400 साल पहले का जो रावी है उसकी वो आदिल था कि सिका था कि गैर आदिल था, उसकी जिंदगी की तहकीक जाके करना आपको अपने इलाके मोहल्ले अपने घर में रहने वाले किसी फर्द के मुतालिक भी, किसी रिश्तेदार के मुतालिक इतनी बाज़ औक़ात मालूमात नहीं होती कि जो मुज्तहिद जाकर इतना पहले से जाकर तमाम पिछले उलमा की किताबें और उसके बाद एक नजरिया बयान करता है कि हाँ ये रावी आदिल था, इसकी रिवायत को लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, क्योंकि उसके अंदर हजारों लाखों रिवायात जो इस तरह की हैं जिसके अंदर बहुत सारी चीजें फैला दी गई हैं। बहुत से अफराद को जब सजाएं पहले दी जाती थी तो हंसा करते थे कि उनको कत्ल से पहले कि मैं, वो कहते थे कि अब मैंने जो 20-20 हजार अहादीस जो हैं जाली बनाकर फैला दी उनका क्या करोगे, मुझको तो मार दोगे। तो आप उससे अंदाजा लगाएंगे मुज्तहिद को रिवायतों की कितनी तहकीक करना पड़ती, तो फकत रावी की तहकीक के लिए 24000 सफात आयतुल्ला खोई ने लिखी, सोचिए। और उसके अलावा जो किताबें हैं उनकी बेशुमार, अगर सिर्फ उनका ही अगर सिर्फ नाम और तारुफ कराऊं तो पूरी क्लास उसी के अंदर निकल जाए। इतने इस्तदलाली कुतुब फिक्र मुज्तहिद लिखता है, अंधी तकलीद नहीं करवा रहा है, वो एक एक चीज को साबित करता है। इसी तरीके से मसलन आयतुल्ला सादिक रूहानी, ये फिको सादिक के नाम से उन्होंने 41 वॉल्यूम के अंदर, ये जो पीछे पूरी लिखी हुई नजर आ रही है 41 वॉल्यूम उन्होंने एक, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद,
41 वॉल्यूम के अंदर एक एक फिक्री मसले की पूरी पूरी तफसील उसमें बयान की कि ये मसला इस कुरानी आयत से निकाला, इस हदीस से निकाला, इस हदीस से टकराने वाली ये हदीसें हैं, तो मैंने इस हदीस, यानी पूरी इस्तदलाली बहस। तो सोचिए कितना ऐसा है। अच्छा, अगर आप देखें तमाम माहिरीन फन जो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं, उनसे कहीं ज्यादा वक्त जो है ये मुज्तहिदीन अपने उलूम के अंदर लगाते हैं। मसलन कोई डॉक्टर जिससे आप इलाज कराने जाती हैं, 5 साल वो पढ़ता है, 1 साल हाउस जॉब करता है, उसके बाद आपका इलाज शुरू कर देता है। बहुत हुआ तो 2-4 साल उसने और स्पेशलाइजेशन में लगा दिए। और पीएचडी टाइप का है तो मसलन 10-10, 15-15, 20-20 साल तक फेल होता रहेगा मसलन, और फिर पास नहीं करेगा तो वो एक अलग बात है। लेकिन इतने आमतौर पर इतना ही वक्त इसके अंदर लगता है। तो उसकी उसके लिए उससे आप जाके ऑपरेशन के लिए भी तैयार हो जाते हैं, अपना जिस्म भी उसके हवाले कर देते हैं, जनाब जैसा भी हमारा इलाज जो है वो करो। तो अभी उसको 5-7 साल के अंदर आपने इतना एतबार कर लिया। और डॉक्टर और जो मुज्तहिद है वो 80-80, 90-90, 100-100 साल तक कमरें झुक गई हैं उसकी, और उसकी बात को आप कह रहे हैं कि हम इसकी अंधी तकलीद नहीं करेंगे। तो भाई अंधी तकलीद नहीं, हर चीज को साबित कर चुका है, लेकिन आप में समझने की सलाहियत नहीं है उसकी। अच्छा, आम कोई फर्द होता है जिसपे आप बहुत एतराज वो करते हैं, नाश करते हैं, जनाब वो फला साहब है, वो देखिए पीएचडी है, किसी एक मौजू के अंदर और किसी एक मौजू में भी उसका जो थीसिस जिस पर होता है देखा जाए तो उस पे के लिहाज से उसमें पीएचडी वो करता है। ये जो मुज्तहिदीन है ये 20-50 उलूम में समझेंगे ये पीएचडी होते हैं। अगर मैं उन उलूम के सिर्फ नाम ही बताऊं कि जनाब ये किन किन चीजों के अंदर है, पीएचडी तो मैं एक आम तौर पर कह रहा हूं, उनको इस तरह की डिग्रियों की कोई जरूरत भी नहीं होती, लेकिन उनकी जो सलाहियत होती है वो इतने 20-20, 30-30 पीएचडी के बराबर उस लिहाज से होती। तो जबकि इनके पास कितना अहादीस और कुरान का, कितने गोताजनी का, कितना तवील तजर्बा है। जबकि डॉक्टर को आप देखें, आज कोई मसलन एफआरसीएस करके आता है तो आमतौर पर वहां पर उसको इस तरह के तजर्बात करने की भी इजाजत नहीं होती, जो हमारे यहाँ फौरनी तौर पर जो है वो दी जाती है। जैसे कहा जाता है ना कि वो लतीफा भी है कि एक मरीज जो है बेचारा बहुत घबरा रहा था, डॉक्टर साहब उसके पास आए, घबरा क्यों, कह लेंगे डॉक्टर साहब असल में जिंदगी में पहली बार मेरा ऑपरेशन हो रहा है। तो डॉक्टर ने कहा कि परेशान होने कोई बात नहीं, मैं भी पहली दफा ही कर रहा हूं आज। तो उससे भी कराने को आप तैयार हो जाते हैं फौरन कि जनाब वो कभी ना कभी तो पहली दफा किसी ना किसी का ऑपरेशन करता ही होगा ना डॉक्टर। तो बहरहाल, और मैंने अपनी आंखों से भी देखा है, बाज़ औक़ात पर्सनल चीजें भी शेयर कर देते हैं। जब हमारा तालिब इल्मी का दौर था, न्यूरो सर्जरी वार्ड में पोस्टिंग थी हमारी, तो वहां एक एफआरसीएस करके आए थे, लेकिन उनका हाथ उस लिहाज से काफी खराब था। तो आम से भी जो दिमाग के ऑपरेशन होते थे उसमें भी मरीजों की डेथ हो जाया करती थी। तो अक्सर उस जमाने में तालिब इल्म आपस में या जो जूनियर डॉक्टर्स होते थे वो हंसी मजाक भी कर रहे होते थे कि आज सर फलां का ऑपरेशन करेंगे, आज आखिरी दफा इस बेचारे से चल के मिल लो। तो बहरहाल इस तरह की चीजें, तो उसमें आप ना उनके यानी अंधी तकलीद उसके अंदर आप कर रहे होते। तो एक मुज्तहिद लेकिन पूरी जिंदगी इसके अंदर लगाता है दयानतदारी के साथ, तो उसकी बात को आप मानने को तैयार नहीं। अच्छा, देखा जाए तो असल अंधी तकलीद के खिलाफ बोलना चाहिए। इसकी अगर आप मज़ाहिर अंधी तकलीद की आम जिंदगी के अंदर देखें, आपका टीवी है वो कितनी मगरबी सकाफत को प्रमोट कर रहा है, गैर इस्लामी कल्चर को प्रमोट कर रहा है, और उसके ऊपर लोग अंधी तकलीद करते हुए उनके जो वो लिबास उसमें मुतारिफ कराए जाते हैं सब लोग वो पहनने लगते हैं, वो जो फैशन मुतारिफ कराए जाते हैं वो सारे लोग करने लगते हैं। तो ऐसे अफराद हम नहीं देखते, इनका कलम सिर्फ मुज्तहिदीन के खिलाफ चलते हैं। कभी ये नहीं होता कि इन गैर इस्लामी सकाफत के एतबार से जो चीजें हैं ये लोग उनके ऊपर कभी कलम चलाएं, उनके लिए अपनी जबान को इस्तेमाल करें, तहरीर और तकरीर के अंदर उनके खिलाफ बात करें, यानी उन अकदार जो गैर इस्लामी अकदार हैं उनके खिलाफ कभी इनका कलम नहीं चलता। वो क्या इस ये जो अंधी तकलीद इन लोगों की जा रही है इस पर कभी वो तकरीर करते नजर नहीं आते। नस्लें तबाह हो रही हैं, खानदान तबाह हो रहे हैं, रिश्तेदारियां जो हैं वो खराब हुई जा रही हैं, फिस्को फजूर माशरे में फैल रहा है, वैलेंटाइंस डे आ रहा है उसके अंदर कितने जो है वो फवाहिशात का फरोग हो रहा है। लेकिन इनकी सारी चीज ये है कि मुज्तहिदीन की तकलीद ना कराई जाए, इस पर किताबें लिखी जाएंगी, इसके ऊपर तकरीरें की जाएंगी, इस पर पोस्टें बनाई जाएंगी। सही गुनाहों के खिलाफ जो ये अंधी तकलीद हो रही है उनके खिलाफ काम करना चाहिए। अच्छा, आप देखिए तकलीद जो है इसकी भी 4 अकसाम है। अब आप खुद देखें कि ये अंधी तकलीद नहीं है, कितनी शऊर वाली चीजें। देखिए तकलीद की 4 किस्में, ये तो एक तो है आलिम आलिम की तकलीद करे,
ये बिल्कुल बातिल है, जब खुद आलिम हो तो दूसरे की तकलीद क्यों कर रहे हो, या आलिम जाहिल की तकलीद करने लगे, भाई तुम खुद आलिम हो तो जाहिल की तकलीद क्यों कर रहे हो, ये भी गलत है। जाहिल जाहिल की तकलीद करे, तुम खुद जाहिल हो किसी दूसरे जाहिल की तकलीद करो, बिल्कुल गैर अकली है। हाँ, जाहिल आलिम की तकलीद करे, ये बिल्कुल ऐन अकली चीज है। जो नहीं जानता वो उस शख्स की बात माने जो उस चीज के मुतालिक मुकम्मल तौर पर जानता, ये अंधी तकलीद नहीं है, ये बिल्कुल एक अकली हुक्म है, अकली हुक्म है। अच्छा, इस लिहाज से अगर आप देखें कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें तकलीद बाकायदा मना भी, अब इतना वक्त नहीं है कि इन सब चीजों को मैं बयान करूं, लेकिन मसलन असूल दीन में तकलीद मना है। ये नहीं क्या मसलन मुज्तहिद ने कहा है कि जनाब अल्लाह को एक मानो और रसूल की रिसालत और आइम्मा की इमामत के मुतालिक या कयामत और अदल के मुतालिक, नहीं, अकली दलील हर शख्स के पास होनी चाहिए, असूल दीन के अंदर तकलीद नहीं। इसी तरीके से मसलन जरूरियात दीन के अंदर तकलीद नहीं, जरूरियात दीन एक चीज होती है, जरूरियात दीन का इनकार करने वाला भी काफिर हो जाता है, जैसे खत्म नबूवत है, मसलन खत्म नबूवत का इनकार करने वाले जो है वो उन्होंने जरूरियात दीन का इनकार किया। अच्छा, इसके अंदर भी दलाइल के साथ आमतौर पर बात होती है, तो इसमें भी तकलीद के एतबार से नहीं कि वह रसूल को खातिम इस वजह से माने कि मसलन फला आयतुल्ला ने कहा है, इसकी और भी बहुत सी मिसालें। इसी तरीके से मसलन यकीनियात और बदियात जो कहलाते हैं, इसमें भी तकलीद नहीं होती। मसलन हमको पता है कि नमाज फजर दो रकत होती है, जोहर की नमाज मसलन चार रकत होती है, हम ये तकलीद की वजह से नहीं मानते कि आयतुल्ला सिस्तानी ने कहा है कि फजर की नमाज, नहीं, यकीनियात है, बदियात है, इसके अंदर भी कोई तकलीद नहीं। और इसी तरीके से मौजूआत खारजी में भी तकलीद नहीं। मौजूआत खारजी कहते हैं जिसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं है, मसलन मुज्तहिद ये सिर्फ ये बताएगा कि भाई जो गनाए लहवी है ये हराम है। अब गनाए लहवी जैसे अक्सर लोग उलमा के पास जाते हैं, बल्कि उलमा के पास भेजते हैं कि जरा ये जरा गाना या फला चीज सुन के बताएंगे ये जायज है या नहीं, तो वो कहते हैं कि भाई हम ये चीज क्यों सुने, ये आप खुद तहकीक करें, आप एहतियात करना चाहें तो एहतियात कर रहे हैं, लेकिन हम लाजमी पूरा वो सुने गाना या जो भी चीज है और फिर उसके बाद आपको बताएं। जैसे कि हमारे मौलाना सादिक हसन किबला जब हज के काफले वगैरह ले जाते हैं तो अहराम पहना हुआ होता है आमतौर पर, यहां से कराची एयरपोर्ट से भी अगर अहराम बांध के जा रहे होते हैं तो खवातीन अपने अहराम या चीजें लाला के सुंगा, देखिए मौलाना इसमें कहीं खुशबू तो नहीं आ रही, और भाई वो तो खुद उन्होंने अहराम पहना हुआ, उन्होंने खुशबू आप कहां सुंगा रही है। खैर, तो इसी तरीके से तो मुज्तहिद का काम मसलन वो मुज्तहिद ये बताएगा आपको कि खुशबूदार खुशबू का इस्तेमाल हराम है, लेकिन आप कहेंगे सर्फ की खुशबू तो नहीं आ रही इसके अंदर, फला चीज की खुशबू तो नहीं आ रही, वो खुद सूंघ सूंघ के मुज्तहिद हर शख्स को बताइए, उसका काम नहीं। ये मौजूआत खारजी, इसमें भी तकलीद नहीं होती, आप खुद तहकीक करो जाकर। हाँ, किसमें? फरूए दीन में, फिकी मसाइल के अंदर, उसके अंदर होती है तकलीद। तो तकलीद को इब्तदा से वाजिब नहीं किया गया। सबसे पहला हुक्म तौजील मसाइल में यह है कि जनाब आप खुद मुज्तहिद बन जाइए, तकलीद ना कीजिए। दूसरा यह कि आप मुज्तहिद नहीं बन सकते तो मोहतात बन जाइए। बहुत सारे मुज्तहिदीन के फतवों में इख्तलाफ है, तो इस तरह से अमल करें किसी के भी फतवे की खिलाफ वर्जी ना हो, कि हुक्म शरीयत इसी इन्हीं फतवों के अंदर कहीं मुनासिर होगा ना, इख्तलाफ फतवा भी है तो हुक्म शरीयत इसी में से किसी एक के पास है, तो आप ऐसा अमल करें कि किसी के फतवे की खिलाफ वर्जी ना हो, ताकि आप बरी उस जिम्मा हो जाएं कि हाँ मैंने अपने फरीजों को अदा कर लिया। ये तो उससे भी बहुत ही मुश्किल काम होता है, ये भी कोई आम शख्स नहीं है। कुछ उलमा तो यहां तक इस बात के कायल रहे कि मोहतात शख्स भी तकरीबन इज्तिहाद के करीबी होता है कि जो कि सही मानों में एहतियात कर सकता है, कि सारे फतावों को देखिए और मैं किसी की भी खिलाफ वर्जी ना हो। और ये भी अगर तुम नहीं कर सकते हो तो फिर है कि फिर तुम्हारे पास कोई और चारेकार ही नहीं कि तुम तकलीद करो, या तो मुज्तहिद भी नहीं हो, मोहतात भी नहीं हो, तो फिर मुकल्लिद बनना पड़ेगा। तो आपने देखा कितनी शऊर और आगही के साथ तकलीद होती है। मुज्तहिद सारे फतावे के दलाइल जो है वो पेश कर रहा होता है, और इसको अंधी तकलीद नहीं कहते, मुकम्मल शऊर और आगही के साथ तहकीक के बाद हम उसको मानते हैं, जबकि जिंदगी में हम मज़ाहिर देखते हैं कि इंसान बड़े से बड़े काम के लिए भी बहुत मामूली सी तहकीक के बाद उन पर यकीन कर लेता है और उनसे और उनकी तकलीद में चला जाता है दुनियावी कामों के सिलसिले में भी। तो ये एतराज बिल्कुल एक घटिया किस्म का एतराज है कि हम मुज्तहिदीन की अंधी तकलीद नहीं करते, और हम खुद चेक करें किसका फतवा सही है किसका गलत है, तो आप तो उससे भी बड़े हो गए, इसका मतलब फिर तो आपके लिए तकलीद वैसे ही हराम हो जाएगी। तो ये बिल्कुल एक अहमकाना एतराज है। तो आपने देखा कि इसकी कोई बेस नहीं है, ये सिर्फ एक ऐसी लोगों को धोखा देने के लिए इस तरह के जुमले इस्तेमाल किए जाते हैं, अंधी तकलीद।
برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.